हेलो एवरीवन, मैं सारिका सिंह। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड, आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आजकल लगभग सभी को खांसी जुकाम हो रखा है, तो उसी के लिए लेकर आए हैं एक अचूक सा नुस्खा। तो फ्रेंड, फिर देर किस बात की, चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले हम लोगों को 15 से 20 खड़ी काली मिर्च लेनी है, जो कि हम सभी की किचन में आसानी से मिल जाती हैं और ये गले के लिए भी रामबाण है। और दूसरी चीज हम लोगों को लेनी है फूल वाली लौंग। फूल वाली लौंग हम लोगों को 5 से 10 पीस लेनी है। फिर तीसरी चीज हम लोग लेंगे जो कि है हल्दी। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है। और फिर चौथी चीज लेंगे हम लोग सेंधा नमक। और इसके बाद में हम लोग 2 दालचीनी के छोटे छोटे टुकड़े लेंगे। और जो हम लोगों को लेनी है वह है हरी इलायची के दाने। फिर हम लोगों को अदरक का एक छोटा टुकड़ा लेना है और उसे धुलकर, छीलकर, ग्रेटर से ग्रेट करके, और लास्ट में लेना है शहद। शहद जो है वह देसी होना चाहिए, तभी इसका असर ज्यादा होगा। अब ये सारे इंग्रेडिएंट रेडी हो गए हैं। तो अब सबसे पहले हम लोगों को गैस ऑन करना है और एक लोहे के तवे पर काली मिर्च, लौंग, दालचीनी को ड्राई भूंज लेनी है, जैसा कि आप सब इस वीडियो में देख सकते हैं। इसमें तेल वगैरह यूज नहीं करना है। और हाँ मेरे फ्रेंड, इससे हमारी इम्यूनिटी पावर भी बढ़ाने का काम होगा। इसे 5 मिनट के लिए रोस्ट करें और फिर हम सभी को इन्हें एक खलबत्ते में डालकर पीस लेना है। और जब ये पीस जाए तब इन्हें एक साफ कटोरी में काली मिर्च, लौंग, दालचीनी का मिश्रण डाल दें। और उसी कटोरी में हम लोगों को हल्दी, नमक, 2 चम्मच देसी शहद डालना है। और जो अदरक ग्रेट किया था उसे एक कॉटन के साफ रुमाल में रखकर उसका सारा जूस निकाल लें और इसी सामग्री में मिक्स कर लें। और अब हम सभी को एक चम्मच की हेल्प से इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है, जैसा कि मैं कर रही हूँ। हम लोगों को इसे कम से कम 5 से 8 मिनट तक अच्छे से मिक्स करना है। अब ये रेडी हो चुका है आपका जुकाम, खांसी भगाने के लिए। इसे हम सभी को सुबह खाली पेट लेना है और उसके आधे घंटे तक चाय नाश्ता वगैरह नहीं करना है। बस हम सभी को इस बात का ध्यान रखना है कि इसे खाली पेट ही लें। और अगर आपको ज्यादा खांसी जुकाम है तो इसे रात को सोते समय भी ले सकते हैं। और हाँ मेरे फ्रेंड, इसे रात को खाने के बाद कुछ भी नहीं लेना है। आप इसे बनाइए और आप खाइए और अपने घर के बड़े बुजुर्गों को भी खिलाइए और खांसी जुकाम को छू मंतर कीजिए। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट करें, ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय।